सनी असलाम, वेलकम टू अनदर वीडियो। जैसे कि आप सबको पता है, एक नया चैनल स्टार्ट किया। कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किया या मुझे व्हाट्सएप पे भी मैसेज आए कि यार आपकी वीडियोस बहुत लेट आ रही हैं। तो बेसिकली वजह ये आपको जैसे बताया था, एक शॉप भी रन कर रहा हूँ तो सारे काम देखने होते हैं। तो कोशिश होती है जो भी कंटेंट आपकी बनाऊँ वो बेसिकली कुछ बेहतर से बेहतर हो, कुछ यूनिक हो। आज की वीडियो बड़ी खास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में आपके लिए एक बीस्ट गेमिंग पीसी जो है उसका हम बिल्ड करेंगे और रिव्यू भी करेंगे। और जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है कि ये सारा जो सामान है मैंने यहाँ रखा हुआ है। तकरीबन ऑलमोस्ट इसकी जो कॉस्ट मुझे कर रही है तकरीबन 6 लाख के करीब जो है ये मुझे कॉस्ट करेगा। और आरटीएक्स ग्राफिक जो है मैं यूज़ कर रहा हूँ, उसमें जो है ज़ूटेक के ट्रिनिटी एडिशन का ओवरक्लॉक एडिशन है। तो आज की इस वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग, बिल्ड, ये सारा इसके लिए आपके लिए लेके आने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। जी भाई, अभी हम अनबॉक्सिंग स्टार्ट कर रहे हैं अपने मदरबोर्ड से। Z590A Pro सीरीज़ का मदरबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ और 6 लेयर PCB विद कॉपर आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है। और कोर बूस्ट टेक्नोलॉजी यानी 8x4 पिन का डबल टॉर्क कनेक्टर दिया गया है जो कि आपको तकरीबन मैक्सिमम परफॉर्मेंस देता है ओवरक्लॉक करने के बाद भी। RTX ग्राफिक्स को ख़रीदते हुए ये पेमेंट मेथड तो ज़रूर होने चाहिए क्योंकि जो कि मशहूर है सब में, सेल वन किडनी एंड देन बाय RTX, क्योंकि मोस्ट एक्सपेंसिव कार्ड है। और जो भी अनबॉक्स कर रहे हैं वो है Zotac Trinity 3080 OC क्लॉक, यानी OC वर्जन है ये। और तकरीबन इसकी जो मार्केट में प्राइस है वो तकरीबन 3,40,000 के करीब है लोकल वारंटी में। और 1 साल की इसकी वारंटी जो है मिलती है, मगर माइनिंग पे इसकी वारंटी जो है नहीं मिलती। इस गेमिंग पीसी को जो बीस्ट बना रहा है वो बेसिकली इसका ग्राफिक्स ही है और प्रोसेसर, जो कि 1100 के i9 प्रोसेसर हम जो है इसके साथ यूज़ करने लगे हैं। प्रोसेसर इसमें हम इंटेल कोर i9 11 जनरेशन जो है यूज़ कर रहे हैं के वर्जन, यानी कि अनलॉक वर्जन जो है हम इसमें यूज़ करने लगे हैं। क्योंकि जब आप गेमिंग करते हैं और ओवरक्लॉक आप लेकर जाना चाहें तो उसके लिए एक बेस्ट प्रोसेसर होता है। रैम स्टिक जो है हम यूज़ कर रहे हैं थर्मल टेक की फुल RGB, और 3600 मेगाहर्ट्ज़ की ये 16 GB की 2 रैम्स हैं, यानी कि 32 GB हम इसमें यूज़ कर रहे हैं और ओवरक्लॉक रेडी है। और वारंटी का अगर इसको बताएं तो तकरीबन वैसे तो 5 ईयर लिखा हुआ है, मगर 5 ईयर तो नहीं, साल भी चल जाए तो बहुत है, मगर ऐसा नहीं है। काफ़ी इनकी लाइफ होती है अगर प्रॉपर आपकी सीट हुई हुई हो और आप पीसी अपना सर्विस करवा रहे हैं बार बार, तो इनकी लाइफ अच्छी होती है। अब ग्राफिक्स कार्ड हम RTX 3080 यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए रिकमेंडेड जो है वो 850 वाट जो है पावर सप्लाई यूज़ करें। मैं जो यूज़ कर रहा हूँ वो कूलर मास्टर की V2 फुल मॉड्यूलर पावर सप्लाई है 850 वाट। और ये जो है तकरीबन है भी, ग्राफिक्स कार्ड भी जो है ओवरक्लॉक्ड है तो उसके लिए मैक्सिमम परफॉर्मेंस आपको चाहिए होती है, यानी कि फुल मॉड्यूलर पावर सप्लाई जो है वो उसके लिए रिकमेंडेड है। हम जो यूज़ कर रहे हैं वो 850 वाट है। गेमिंग पीसी बनाते हुए रिकमेंडेड तो यही है कि आप लिक्विड कूलर का इस्तेमाल करें, और आपका प्रोसेसर भी अगर आप ओवरक्लॉक्ड है और ग्राफिक्स भी OC वर्जन आप यूज़ कर रहे हैं तो कूलिंग आपकी जितनी अच्छी होगी तो आपकी परफॉर्मेंस और बेहतर होगी। इसमें हम जो यूज़ कर रहे हैं वो कूलर मास्टर का ML240 लिक्विड कूलिंग है जो यूज़ कर रहे हैं। और हमारा मदरबोर्ड भी जो है कम्प्लीटली वाटर पम्प सपोर्टेड है।